अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं अदरक की चाय। तो इसके लिए मैंने ये पतीली ली है और इसमें ये मैं 2 कप पानी डालूंगी। 2 कप पानी डालने के बाद इसमें ये 2 इलायची डालूंगी, ठीक है। और ये मैंने 1 इंच का टुकड़ा लिया था अदरक का और इसे कद्दूकस कर लिया है और अब मैं ये पानी में डालूंगी। और अब हम इस पानी में जब उबाल आएगा तब हम इसमें पत्ती डालेंगे। देखिए ये उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम इसमें ये पत्ती डालेंगे। ये 2 चम्मच पत्ती है। पत्ती को उबाल आ गया है। अब हम इसमें ये दूध डालेंगे। ये 1 कप दूध डाला है मैंने और 2 चम्मच चीनी और इसे हम 2 उबाल देंगे।